सब्सक्राइब करें मोबाइल टेक चैनल को और बेल आइकन को दबाएं सबसे पहले वीडियो पाने के लिए। आ गया है ऐसा लैपटॉप। ये तो दिखने में ठीक ही है, लेकिन इसका जो दिक्कत है वो इसको फोल्डर ओपन करने से दिक्कत है। देख लीजिए आप। देख सकते हो यहाँ का जो लॉक है वो टूट गया, इसलिए इसका डिस्प्ले ओपन नहीं हो रहा। ये बहुत हार्ड हो गया है ये लॉक टूटने से। तो इसको आज कैसे रिपेयर करते हैं वही दिखाऊंगा, कैसे आप इसको फिक्स कर सकते हो क्रैक जो लॉक हो गया। मेरा नाम है सुमन और आप देख रहे हो मोबाइल टेक चैनल में आपका स्वागत है। आप नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ में बेल आइकन घंटा भी दबा दीजिएगा और वीडियो शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं। मैं इसका कवर लगा दिया, तो इसको कवर धीरे धीरे खोलना है। और लैपटॉप मतलब जितना लैपटॉप है, जितना सारा ब्रांड का लैपटॉप है, आप घर बैठे ही खुद ही रिपेयर कर सकते हो ऐसा प्रॉब्लम आए तो। आपका पास जो भी टूल है, स्क्रू ड्राइवर जो भी है, अब इसको जो इसका जो नट है धीरे धीरे खोल लेना है। और नट का पीछे जो इसका जो सॉकेट है, देख सकते हैं सॉकेट, ये आपको बचा के रखना है। ऐसे करके पूरा लैपटॉप से पूरा एलसीडी को अलग करना है। पहले तो इसको अलग करके लेना है, अलग कर लेना है, फिर डिस्प्ले को अलग करना है। आप देख सकते हो इस साइड में जो नट का जो पिन था वो टूट गया नीचे से, देखो एक भी नहीं है, इस साइड में है। तो इसी तरह इसको भी बनाना है, तो आज कैसे बनाते हुए दिखाऊंगा। तो देख, इसके लिए जो इसका जो बैक पैनल है वो भी अलग कर देना है, डिस्प्ले को अलग कर देना है। तो ये भी टूट गया, इसको भी बनाना है। तो देखिए डिस्प्ले पूरा अलग कर दिया। वो जो बैक पैनल है ये रहा मेरे एलसीडी, तो इसको मैं साइड कर देता हूँ। तो अब इसको कैसे बनाना है वही आज दिखाने वाला हूँ। ये जो 3 पिन है, ये जो 3 पिन, इसको ही बैठाना है। तो इसके लिए आपको 2 चीज़ की ज़रूरत है। एक तो जो आटा जो गम है, फेविक्विक, उसका ज़रूरत है। और एक मैं दिखा देता हूँ, ये है अगरबत्ती का जो जला हुआ जो ये रहता है, वो है मतलब अगरबत्ती का जला हुआ ये लगेगा। और एक चाहिए आपको फेविक्विक, इससे आपको बैठाना है यहाँ पे। तो चलिए देख लेते हैं कैसे इसको सॉल्व करना है। तो यहाँ पे बैठा दिया, इसे देख लेना बारीकी से, जैसे बैठे हो उसको ऐसे ही बैठना है।
इसको देना है थोड़ा सा फेविक्विक। तो देख सकते हैं आप थोड़ा सा फेविक्विक और ये लग गया, लेकिन ऐसे तो ये ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होगा, तो इसके लिए मैं ये यूज़ करने वाला हूँ। तो इसका साइड से भी थोड़ा फेविक्विक दे दो, फिर ये सब जो है करके आप सभी को बैठा देना। तो गाइस और एक चीज़ ध्यान देना, यहाँ पे जो जैसे टूटे हैं वैसे ही बैठाना है, इसको बारीकी से देख लेना, देख के इसको बैठाना है, तभी इसको मतलब इसका जो पैनल है वो सेटिंग होगा, नहीं तो ऊंचा हो जाएगा। तब देख सकते हो मैं 3 यहाँ पे लगा दिया, जो 3 पिन था नाट का बैठा दिया मैं। अब चाहे तो ऐसे भी बैठा सकते हो। इसी तरह दूसरा भी कर लेना है। दोनों हो गया, देख सकते हैं। अब इसको बैठाना है, जैसे करके बैठा था उसको बैठाना है। तो अब देख सकते हैं ऐसे इसको लगाना है। देखिए अभी ये पूरी बंद हो रहा है, चालू हो रहा है। यहाँ का ये टूट गया था, ये बनाया, ये भी टूट गया था, ये बनाया। थैंक यू। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, शेयर भी करिएगा।